پہلا سلاطین ساتواں باب اور سلیمان 13 برس اپنے محل کی تعمیر میں لگا رہا اور اپنے محل کو ختم کیا کیونکہ اس نے اپنا محل لبنان کے بن کی لکڑی کا بنایا اس کی لمبائی 100 ہاتھ اور چوڑائی 50 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی اور وہ دیودار کے ستونوں کی 4 کتاروں پر بنا تھا اور ستونوں پر دیودار کے شہتیر تھے اور وہ 45 شہتیروں کے اوپر جو ستونوں پر ٹکے تھے پاٹ دیا گیا تھا ہر قطار میں 15 شہتیر تھے اور کھڑکیوں کی 3 قطاریں تھیں اور 3 قطاروں میں ہر ایک روزن دوسرے روزن کے مقابل تھا اور سب دروازے اور چوکٹیں مربع شکل کی تھیں اور 3 قطاروں میں ہر ایک روزن دوسرے روزن کے مقابل تھا اور اس نے ستونوں کا برامدہ بنایا اس کی لمبائی 50 ہاتھ اور چوڑائی 30 ہاتھ اور ان کے سامنے ایک ڈیوڑی تھی اور ان کے آگے ستون اور موٹے موٹے شہتیر تھے اور اس نے تخت کے لیے ایک برامدہ یعنی عدالت کا برامدہ بنایا جہاں وہ عدالت کر سکے اور فرش سے فرش تک اسے دیودار سے پاٹ دیا اور اس کے رہنے کا محل جو اسی برامدہ کے اندر دوسرے صحن میں تھا ایسے ہی کام کا بنا ہوا تھا اور سلیمان نے فرعون کی بیٹی کے لیے جسے اس نے بیاہا تھا اسی برامدہ کے ڈھب کا ایک محل بنایا یہ سب اندر اور باہر بنیاد سے منڈیر تک بیش قیمت پتھروں یعنی تراشے ہوئے پتھروں کے بنے ہوئے تھے جو ناپ کے مطابق آروں سے چیرے گئے تھے اور ایسا ہی باہر باہر بڑے صحن تک تھا اور بنیاد بیش قیمت پتھروں یعنی بڑے بڑے پتھروں کی تھی یہ پتھر 10-10 ہاتھ اور 8-8 ہاتھ کے تھے اور اوپر ناپ کے مطابق بیش قیمت پتھر یعنی گھڑے ہوئے پتھر اور دیودار کی لکڑی لگی ہوئی تھی اور بڑے صحن میں گردا گرد گھڑے ہوئے پتھر کی 3 قطاریں اور دیودار کے شہتیروں کی 1 قطار ویسی ہی تھی جیسی خداوند کے گھر کے اندرونی صحن اور اس گھر کے برامدہ میں تھی پھر سلیمان بادشاہ نے سور سے ہیرام کو بلوایا وہ نفتالی کے قبیلہ کی ایک بیوہ کا بیٹا تھا اور اس کا باپ سور کا باشندہ تھا اور ٹھٹھیرا تھا اور وہ پیتل کے سب کام کی کاراگری میں حکمت اور سمجھ اور مہارت رکھتا تھا سو اس نے سلیمان بادشاہ کے پاس آ کر اس کا سب کام بنایا کیونکہ اس نے 18-18 ہاتھ اونچے پیتل کے 2 ستون بنائے اور ایک ایک کا گھیر 12 ہاتھ کے سوت کے برابر تھا اور اس نے ستونوں کی چوٹیوں پر رکھنے کے لیے پیتل ڈھال کر 2 تاج بنائے ایک تاج کی اونچائی 5 ہاتھ اور دوسرے تاج کی اونچائی بھی 5 ہاتھ تھی اور ان تاجوں کے لیے جو ستونوں کی چوٹیوں پر تھے 4 خانے کی جالیاں اور زنجیر نما ہار تھے 7 ایک تاج کے لیے اور 7 دوسرے تاج کے لیے سو اس نے وہ ستون بنائے اور ستونوں کی چوٹی کے اوپر کے تاجوں کو ڈھانکنے کے لیے 1 جالی کے کام پر گردا گرد 2 قطاریں تھیں اور دوسرے تاج کے لیے بھی اس نے ایسا ہی کیا اور ان 4-4 ہاتھ کے تاجوں پر
जो बरामदा के सतूनों की चोटी पर थे, सोसन का काम किया था, और उन दोनों सतूनों पर ऊपर की तरफ भी जाली के बराबर की गोलाई के पास ताज बने थे, और उस दूसरे ताज पर कितार दर कितार गिरदा गिर्द 200 अनार थे। और उसने हैकल के बरामदा में वो सतून खड़े किए, और उसने दाहने सतून को खड़ा करके उसका नाम याकिन रखा, और बाएं सतून को खड़ा करके उसका नाम बौजर रखा। और सतूनों की चोटी पर सोसन का काम था। यूं सतूनों का काम खत्म हुआ। फिर उसने ढाला हुआ एक बड़ा हौज बनाया। वो एक किनारे से दूसरे किनारे तक 10 हाथ था। वो गोल था और बुलंदी उसकी 5 हाथ थी, और उसका घेर गिरदा गिर्द 30 हाथ के सौत के बराबर था, और उसके किनारे के नीचे गिरदा गिर्द 10 हाथ तक लट्टू थे, जो उसे यानी बड़े हौज को घेरे हुए थे। ये लट्टू 2 कितारों में थे, और जब वो ढाला गया तब ही ये भी ढाले गए थे, और वो 12 बैलों पर रखा गया, 3 के मुंह शिमाल की तरफ और 3 के मुंह मगरब की तरफ और 3 के मुंह जनूब की तरफ और 3 के मुंह मशरिक की तरफ थे। और वो बड़ा हौज उन ही पर ऊपर की तरफ था, और उन सबों का पिछला धड़ अंदर के रुख था, और दिल उसका 4 उंगल था, और उसका किनारा प्याला के किनारे की तरह गुले सोसन की मानन था, और उसमें 2000 बुत की समाई थी। और उसने पीतल की 10 कुर्सियां बनाई, एक एक कुर्सी की लंबाई 4 हाथ और चौड़ाई 4 हाथ और ऊंचाई 3 हाथ थी। और उन कुर्सियों की कारीगरी इस तरह की थी, इनके हाशिए थे और पड़ों के दरमियान भी हाशिए थे, और उन हाशियों पर जो पड़ों के दरमियान थे शेर और बैल और करोबी बने थे, और उन पड़ों पर भी एक कुर्सी ऊपर की तरफ थी, और शेरों और बैलों के नीचे लटकते काम के हार थे, और हर कुर्सी के लिए 4-4 पीतल के पहिए और पीतल ही के धुरे थे, और उसके चारों पायों में टेकें लगी थीं। ये ढीली हुई टेकें हौज के नीचे थीं, और हर एक के पहलू में हार बने थे, और उसका मुंह ताज के अंदर और बाहर 1 हाथ था, और वो मुंह 1.5 हाथ था, और उसका काम कुर्सी के काम की तरह गोल था, और उसी मुंह पर नकाशी का काम था, और उनके हाशिए गोल नहीं बल्कि चकोर थे, और वो चारों पहिए हाशियों के नीचे थे, और पहियों के धुरे कुर्सी में लगे थे, और हर पहिए की ऊंचाई 1.5 हाथ थी, और पहियों का काम रथ के पहियों का सा था, और उनके धुरे और उनकी पुठियां और उनके आरे और उनकी नाभें सब के सब ढाले हुए थे, और हर कुर्सी के चारों कोनों पर 4 टेकें थीं, और टेकें और कुर्सी एक ही टुकड़े की थीं, और हर कुर्सी के सिरे पर 1/2 हाथ ऊंचाई चारों तरफ गोलाई थी, और कुर्सी के सिरे की कंगियां और हाशिए उसी के टुकड़े के थे, और उसकी कंगियों के पाठों पर और उसके हाशियों पर उसने करोबी और शेरों और खजूर के दरख्तों को हर एक की जगह के मुताबिक कंदा किया, और गिरदा गिर्द
हार थे। दसों कुर्सियों को उसने इस तरह बनाया और उन सब का एक ही सांचा और एक ही नाप और एक ही सूरत थी। और उसने पीतल के 10 हौज बनाए, हर एक हौज पर 40 बुत की समाई थी और हर एक हौज 4 हाथ का था। और उन 10 कुर्सियों में से हर एक पर एक हौज था। उसने 5 कुर्सियां घर के दाहिनी तरफ और 5 घर के बाईं तरफ रखी, और बड़े हौज को घर के दाहिने मशरक की तरफ जनूब के रुख पर रखा। और हेराम ने हौजों और बेलचों और कटोरों को भी बनाया। पस हेराम ने वो सब काम जिसे वो सुलेमान बादशाह की खातिर खुदावंद के घर में बना रहा था तमाम किया, यानी दोनों सतून और सतूनों की चोटी पर के ताजों के दोनों प्याले और सतूनों की चोटी पर के ताजों के दोनों प्यालों को ढांकने की दोनों जालियां, और दोनों जालियों के लिए 400 अनार यानी सतूनों पर के ताजों के दोनों प्यालों के ढांकने की हर जाली के लिए अनारों की 2-2 कतारें, और 10 कुर्सियां और 10 कुर्सियों पर के 10 हौज, और वो बड़ा हौज और बड़े हौज के नीचे के 12 बैल, और वो देगें और बेलचे और कटोरे, ये सब जरूफ जो हेराम ने सुलेमान बादशाह की खातिर खुदावंद के घर में बनाए झलकते हुए पीतल के थे। बादशाह ने उन सब को यर्दन के मैदान में सोकात और जुर्तान के बीच की चिकनी मिट्टी वाली जमीन में ढाला, और सुलेमान ने उन सब जरूफ को बगैर तोले छोड़ दिया, क्योंकि वो बहुत से थे, सो उस पीतल का वजन मालूम ना हो सका। और सुलेमान ने वो सब जरूफ बनाए जो खुदावंद के घर में थे, यानी वो सोने का मजबा और सोने की मेज जिस पर नजर की रोटी रहती थी, और खालिस सोने के वो शमादान जो अल्हाम गाह के आगे 5 दाहने और 5 बाएं थे, और सोने के फूल और चिराग और चिमटे, और खालिस सोने के प्याले और गुल तराश और कटोरे और चमचे और औद सौज और अंदरूनी घर यानी पाक तरीन मकान के दरवाजा के लिए और घर के यानी हैकल के दरवाजा के लिए सोने के कब्जे। यूं वो सब काम जो सुलेमान बादशाह ने खुदावंद के घर में बनाया खत्म हुआ, और सुलेमान अपने बाप दादा की मखसूस की हुई चीजों यानी सोने और चांदी और जरूफ को अंदर लाया और उनको खुदावंद के घर के खजानों में रखा।